जन्नत से कम नहीं। देखने के बाद आपको वहाँ से जाने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। तो मैं आज आपको लेकर आया हूँ चमत्कारों की देवी पपलाज माता के दर्शन कराने के लिए, जो कि दौसा जिले के लालसोट में अरावली पर्वत श्रृंखला के बिल्कुल बीचों बीच स्थित है। ये मंदिर करीब 1100 साल पुराना है, जहाँ पे लोगों का तांता लगा रहता है दर्शन करने के लिए। और इस मंदिर के प्रांगण में एक ऐसा कुंड भी है जहाँ पे 365 दिन ताजा पानी रहता है और इसको पीने से सारी बीमारियां दूर होती है। और इसी कुंड के पास एक ऐसा झरना भी है जो सीधा अरावली पहाड़ियों से होता हुआ मंदिर तक आता है, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। इन नवरात्रों पे जाइएगा जरूर पपलाज माता के दर्शन करने के लिए। और जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा।